चीकू बंदर अपनी बहन के साथ ट्रेन में बैठकर कहीं जा रहा था। अचानक ट्रेन का कर्मचारी चीकू बंदर और उसकी बहन को पैर से मारकर नदी में गिरा देता है और तेज तेज हंसने लगता है। चीकू अपनी बहन को बचाने के लिए हाथ पैर मारता है और किसी तरह अपनी बहन को अपने हाथों में उठाकर तैरने लगता है। कुछ दूरी पर एक नाव वाला नदी में नाव चला रहा था। अचानक उसकी नज़र चीकू बंदर की बहन पर जाती है और वह पानी से ऊपर अपनी नाव में ले लेता है। इस तरह चीकू बंदर और उसकी बहन की जान बच जाती है।